वेलकम टू स्टडी हाउस। अब हम आपको फोनिक साउंड ऑफ यू बताएंगे। तो देखिए, का से हमारा सी है और बा से बी, और जो हमारा यू है वो साइलेंट रहेगा। जहाँ जब भी अभी हम सारी वर्ड्स में यू पढ़ेंगे तो यू हमारा जो है वो साइलेंट रहेगा। तो सी यू बी कब हुआ, कब मीन्स होता है शेर का बच्चा। पी यू पी पप, पप मीन्स होता है पिल्ला, जो हम कुत्ते को बच्चे को बोलते हैं। टी यू बी टब, टब मीन्स टब होता है। जी यू एन गन, गन मीन्स बंदूक होती है। बी यू एन बन, बन मीन्स ब्रेड बोलते हैं जिसको। एस यू एन सन, सन मीन्स सूरज। एच यू टी हट, हट मीन्स झोपड़ी। बी यू एस बस, बस मीन्स बस होती है। अब ये रीड एंड स्पीक लाउड। अब आप हमारे साथ पढ़िए और तेज तेज बोलिए। यू बी को हम अब पढ़ेंगे। यू बी साउंड का हमने एच यू बी हब, आर यू बी रब, एस यू बी सब। यू जी को अग बोलेंगे। बी यू जी बग हुआ। एम यू जी मग, आर यू जी रग। यू एन को हम अन पढ़ेंगे। एफ यू एन फन, आर यू एन रन, एन यू एन नन। यू टी को अट बोलेंगे। बी यू टी को बट, सी यू टी कट, एन यू टी नट। यू सी को अक बोलेंगे। डी यू सी को डक, एल यू सी के लक, पी एल यू सी के प्लक। नाउ रिपीट अगेन। यू बी साउंड को एच यू बी को अब बोलेंगे। आर यू बी रब, एस यू बी सब। यू जी को अग बोलेंगे। बी यू जी बग, एम यू जी मग, आर यू जी रग। यू एन एफ यू एन फन, आर यू एन रन, एन यू एन नन। यू टी साउंड को पढ़ेंगे। बी यू टी बट, सी यू टी कट, एन यू टी नट। यू सी के को अक बोलेंगे। डी यू सी के डक, एल यू सी के लक, पी एल यू सी के प्लक। नाउ क्लास इज ओवर, सी यू नेक्स्ट क्लास।